Hello everyone, welcome back to Studyverse. Today we learn emergency nature and scope of sociology in a very easy language. First, let's start understand the emergency of sociology. सोशोलॉजी की शुरुआत यूरोप में हुई. सबसे पहले ऑगस्ट कॉमेट ने 1839 में सोशोलॉजी शब्द का यूज़ किया. इसी वजह से उन्हें फादर ऑफ सोशोलॉजी कहा जाता है. इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और फ्रेंच रेवोल्यूशन ने सोशोलॉजी के डेवलपमेंट में इम्पोर्टेंट रोल निभाया. नाउ लेट्स अंडरस्टैंड द नेचर एंड स्कोप ऑफ सोशोलॉजी. सोशोलॉजी सोसाइटी और सोशल रिलेशनशिप का स्टडी है. ये ह्यूमन बिहेवियर को सोसाइटी के कॉन्टेक्स्ट में समझाती है. इसके स्कोप फैमिली, एजुकेशन, रिलीजियन, इकोनॉमी, पॉलिटिक्स और कल्चर तक है. If you found this video helpful, please like, share and subscribe to Studyverse for more easy sociology classes. Thank you for watching.